नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल लाइफ ऑफ द विलेज में आपका स्वागत है। आज मैं एक ऐसा वीडियो लेकर आया हूं जिसे आप देखकर चौंक जाएंगे। एक ऐसा अनोखा नुस्खा जिसे करके आप 5, 10 या 15 दिन पहले सर्दी, खांसी, जुखाम आदि किसी भी रोग से आप पीड़ित हैं तो उससे आप मुक्ति पा सकते हैं। और यह उपाय एक साधारण एवं एक अत्यंत सरल उपाय है। तो आइए हम इस नुस्खे के बारे में जानते हैं। इससे पहले आप मेरे चैनल लाइफ ऑफ द विलेज को लाइक, सब्सक्राइब एवं लाल घंटे को दबा दें ताकि आने वाली वीडियो आपके पास जल्द से जल्द आ जाए। चलिए बिना वक्त गवाए हम वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए हमें एक लहसुन की आवश्यकता पड़ती है। चाहे तो आप अपनी आवश्यकता अनुसार लहसुन की मात्रा बढ़ा सकते हैं, क्योंकि जितनी अधिक लहसुन आप खाएंगे उतनी अधिक ही फ़ायदा करती है। इसमें नुकसान किसी भी बात का नहीं है। तो आइए हम इसके बारे में जानते हैं। इस तरह की आपको लहसुन लेनी है। उसके बाद लहसुन को इस तरह आपको छील लेनी है, तो उसको फोड़ लेनी है, उसके अलग अलग कर देना है। अलग अलग कर लेने के बाद आपको या तो इस तरह छील लेनी है लहसुन को। ये देखिए दोस्तों, या तो इस तरह लहसुन को छील लेनी है या फिर लहसुन को बिगर छीले ही आपको आग में डाल देनी है। आग में डाल देने के बाद देखिए दोस्तों, लहसुन का जो आकार रहता है, लहसुन की जो वो क्वालिटी रहती है, ये ऐसी हो जाती है। ये देखिए दोस्तों, ऐसी हो जाने के बाद लहसुन इस प्रकार की हो जाती है। ये देखिए दोस्तों, लहसुन इस प्रकार की हो जाती है। तो अब ये लहसुन तैयार हो चुकी है। अब आप इसे खा सकते हैं। हाँ, लेकिन एक बात का ध्यान रखिए, आप इसको खाने के पहले या फिर खाने के बाद करीब आधे घंटे तक या फिर 1 घंटे तक पानी नहीं पिए, नहीं तो इसका गलत प्रभाव भी पड़ सकता है। दोस्तों, इस बात का ध्यान रखें, इसको खाने के बाद आपको पानी ज़रा सा भी नहीं पीना है, क्योंकि लहसुन में गर्मी होती है और यह अपना काम खाने के जस्ट 10 मिनट बाद ही शुरू कर देती है। दोस्तों, अगर ये उपाय आपने लगातार 7 दिनों तक किया है तो आपकी मैं गारंटी के साथ लिख के दे सकता हूँ कि आपकी जो सर्दी, खांसी और अनेक प्रकार के रोग है शरीर से संबंधित, वो सारे ही दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो इतना ही। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।